आप भी अपने परिवार को हेल्दी, चुस्त, तंदुरुस्त देखना चाहते हैं तो इस हेल्दी सी रेसिपी को जरूर ट्राई करें। इस लड्डू को खाने से एनीमिया की बीमारी दूर होती है, खून की कमी दूर होती है। ये लड्डू सर्दियों में शरीर को गर्म रखता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। लड्डू बाल झड़ना, हड्डियों की कमजोरी, कैल्शियम की कमी को दूर करता है। इसके अनगिनत फायदे हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हलीम सीड के लड्डू बनाने के लिए एक बाउल हलीम सीड लिया है। हलीम सीड इस तरह से होता है। हलीम सीड को भिगाने के लिए एक बड़ा बाउल लिया है, इसमें भिगा देते हैं। ऐड करते हैं हलीम सीड को। 1 कप पानी ऐड करते हैं। 2 घंटे के लिए ढककर छोड़ देते हैं भीगने के लिए। इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। हलीम सीड को 2 घंटे के लिए ढककर छोड़ देते हैं, ये अच्छे से फूल जाए। ये आयरन और कैल्शियम से भरपूर होता है, पीरियड जैसी बीमारी को दूर करता है। 2 घंटे हो चुके हैं, खोलकर चेक करते हैं। हलीम सीड अच्छे से फूल गया है, इस तरह से चिपचिपा हो जाता है फूलकर। चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। हलीम सीड लड्डू बनाने के लिए कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं। 6 खजूर लिए हैं, खजूर के बीज को निकाल दिया है। सॉफ्ट वाले खजूर लिए हैं इस तरह से। 1 चम्मच काजू लिया है। 1 चम्मच अखरोट लिया है। 1 चम्मच बादाम लिया है। 2 चम्मच मखाना लिया है। 1 चम्मच काली वाली किशमिश लिया है। 1 चम्मच हरी वाली किशमिश लिया है। ड्राई फ्रूट को जार में ऐड करते हैं, दरदरा पीस लेते हैं। ढक्कन लगाकर दरदरा पीस लेते हैं। ड्राई फ्रूट को दरदरा पीस कर तैयार कर लिया इस तरह से। चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। हलीम सीड लड्डू बनाने के लिए हमने इंडक्शन ऑन कर लिया है। पैन को रखा गर्म होने के लिए। पैन गर्म हो गया है, आंच को धीमा रखा है। 1 चम्मच देसी घी ऐड करते हैं। घी को गर्म कर लेते हैं। घी को मेल्ट होने तक गर्म कर लेते हैं इस तरह से। घी अच्छे से मेल्ट हो गई है। 1 कटोरी गुड़ ऐड करते हैं, बारीक तोड़ के रखा था। 6 खजूर ऐड करते हैं, जो बीज निकाल के रखा था, सॉफ्ट वाले। बराबर चलाते हुए गुड़ और खजूर को गलने से पका लेते हैं। आंच को मीडियम रखा है। इस तरह से बराबर चलाते हुए पका लेते हैं गुड़ और खजूर को। गुड़ और खजूर को अच्छे से पका लिया है। आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड करते हैं। आधा चम्मच सौंफ पाउडर ऐड करते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। सर्दी के मौसम में सौंफ ज़्यादा यूज करना चाहिए, हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। सौंफ और इलायची डालने से लड्डू में स्वाद बहुत अच्छा आता है। हलीम सीड ऐड करते हैं, भिगा के रखा था। बराबर चलाते हुए अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। आंच को मीडियम रखा है। 1 चम्मच सौंफ ऐड करते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। जो ड्राई फ्रूट पीस कर रखा था दरदरा ऐड करते हैं, मिक्स कर लेते हैं बराबर चलाते हुए इस तरह से। 2 चम्मच नारियल का पाउडर ऐड करते हैं। 1 चम्मच और ऐड करते हैं, मिक्स कर लेते हैं बराबर चलाते हुए इस तरह से। सर्दी के मौसम में ड्राई फ्रूट ज़्यादा से ज़्यादा यूज करना चाहिए। हलीम सीड के लड्डू हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ये खून बनाने की मशीन है, खून की कमी को दूर करता है, इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाता है। हमारे बताए हुए तरीके से एक बार हलीम सीड के लड्डू को जरूर बनाएं और खाएं। ये बहुत ही हेल्दी होता है। इसको खाने से खून की कमी को दूर करता है, इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाता है, हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। बराबर चलाते हुए पका लेते हैं। आंच को धीमा रखा है, धीमी आंच पर पकाएंगे, बराबर चलाते रहेंगे, इससे तली में न लगे। बराबर चलाते हुए घी छोड़ने तक भून लेते हैं, जिससे अच्छे से सूख जाए। बराबर चलाते हुए पका लेते हैं। इस तरह से बराबर चलाते हुए पकाते रहेंगे। हलीम सीड का लड्डू बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ही कम खर्च में घर में रखे हुए सामान से। आपके पास जो ड्राई फ्रूट है आप उसको डालकर बना सकते हैं।
बराबर चलाते पकाते रहेंगे तो अच्छे से भून जाए घी छोड़ने तक। इस तरह से बराबर चलाते रहेंगे। बराबर खिलाते हुए पका लिया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। लड्डू बहुत अच्छे से, लड्डू का बैटर बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। हमने इसे शुगर फ्री बनाया है, इसे हर कोई खा सकता है। अब इसे चीनी डालकर भी बना सकते हैं, चीनी डालकर खाना चाहते हैं। इसे डायबिटिक लोग भी खा सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत ही फायदेमंद होता है। जिसको खून की कमी है वो ज़्यादा से ज़्यादा खाए। रोज एक लड्डू एक गिलास गुनगुने दूध के साथ सेवन करें, इससे हमारी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। आप हेल्दी और चुस्त और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो हमारे बताए हुए लड्डू को जरूर ट्राई करें। ये बहुत ही मजे का, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होता है। सभी लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद है, बच्चे बड़े सभी खा सकते हैं। लड्डू का बैटर बनकर तैयार हो गया है। इंडक्शन को ऑफ कर देते हैं। लड्डू का बैटर ठंडा हो गया है, इसे लड्डू तैयार करते हैं छोटे छोटे। हाथ में हल्का सा घी लगा लेते हैं जिससे चिपके नहीं लड्डू हाथ में। इस तरह से लगाकर छोटा छोटा पोर्शन लेकर के लड्डू तैयार कर लेते हैं। इस तरह से लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाता है। इस तरह से इसी तरह से सभी लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। प्लेट में रख लेते हैं लड्डू को। ये लड्डू बहुत ही सॉफ्ट होता है, मुंह में घुल जाने वाला लड्डू। जिसके दांत नहीं वो भी खा ले, बुढ़े बूढ़े जवान सभी खाने वाला लड्डू है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये लड्डू बनाना बहुत ही आसान है, हाथ में चिपकता नहीं, बहुत ही आसानी से बन जाता है। इस तरह से इसी तरह सभी लड्डू बनाकर तैयार कर लिया है। लड्डू को बनाकर तैयार कर लिया है। इस तरह से सभी लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। ये लड्डू जितना दिखने में अच्छे हैं, खाने में उससे ज्यादा स्वादिष्ट है। इस तरह से एक लड्डू लेकर सुबह एक गिलास गुनगुने दूध के साथ सेवन करें तो हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है। विंटर सीजन स्पेशल हलीम शीत लड्डू बनकर तैयार है। इस रेसिपी को आप जरूर ट्राई करें, आप भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें, फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।